दोस्तों, इस बड़े तोते को एक शिकारी जहरीला तीर मार देता है। मासूम तोता दर्द से तड़पते हुए रेगिस्तान में गिर जाता है और जोर जोर से मदद के लिए चिल्लाने लगता है। तभी ऊपर से उड़ती हुई एक दयालु बत्तख की नज़र तोते पर पड़ती है। बत्तख जल्दी से नीचे उतरती है और तोते के पास दौड़कर पहुंच जाती है। बत्तख अपने हाथों से तोते के शरीर से तीर निकाल देती है और अपने पंखों से उसके घाव पर बैंडेज बांध देती है। बड़ा तोता बहुत खुश होता है और बत्तख को प्यार से गले लगा लेता है, लेकिन जहर पूरे शरीर में फैल चुका होता है और कुछ ही देर में तोता दम तोड़ देता है। ये देखकर बत्तख फूट फूट कर रोने लगती है। क्योंकि आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया